दोस्तों, अगर आपके एयर कंडीशनर का रिमोट गुम हो गया है या ख़राब हो गया है और आपका एयर कंडीशनर चालू नहीं हो रहा और आपको एयर कंडीशनर चलाने में दुश्वारी पेश आ रही है, तो ये वीडियो आपके लिए है। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने एयर कंडीशनर को बगैर रिमोट के किस तरह चालू कर सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपने अपने एयर कंडीशनर की पावर को ऑन कर देना है। उसके बाद आपने अपने एयर कंडीशनर का कवर खोल लेना है। कवर खोलने के बाद आपको साइड में एक छोटा सा बटन नजर आएगा, आपने उसको दबा देना है।